शिवम भाई वेस्ट बंगाल में भाइयों का स्वागत है, हमारा तो पहले ही हो गया। 30 घंटे के करीब हमने सफ़र करा है। 30 घंटे का सफ़र करके हम पहुंचे हैं वेस्ट बंगाल। गाइस हम वेस्ट बंगाल पहुंच चुके हैं भाई। लोगों 10,000 साल बाद हम पहुंच चुके हैं इजली है। हमारे शिवम भाई के चेहरे पे आप खुशी देख सकते हो। उनकी ही कृपा से एकदम मस्त जिंदगी है। जय श्री राम, हर हर महादेव दोस्तों। तो कैसे हो मेरे भाइयों? मैं मस्त हो गए। 2000 करोड़ साल बाद अपनी एंट्री हो चुकी है टाटा नगर में। भाई वेट करते करते थक गए भाई। टाटा नगर नहीं आकर दे रहा था, पर अब टाटा नगर आ चुका है तो मतलब हिजल भी आ ही जाएगा, हिजली भी आ ही जाएगा। मतलब भाई बहुत ही ज़्यादा, यानी कि जिसको कहते हैं ना कि एक तरीके से फ्रस्ट्रेशन में मार दिया भाई। 10 बज गए, 9:30 बजे का टाइमिंग दिखा रहा था वैसे टाटा नगर का, लेकिन टाटा नगर जो हम पहुँच रहे हैं वो पहुँच रहे हैं 10 बजे। मतलब ट्रेन एक कहते हैं कि कवर अप करती है टाइमिंग को, यहाँ पे कवर अप करने की तो बात ही भूल जाओ, और डिले पे डिले हो रही है। तो ये सारी कहानी अभी तक चल ही रही है, और क्या ही बताऊँ यार। अभी बाहर निकलता हूँ, बाहर निकल के और अपडेट देता हूँ, जैसे भी होगी सारी चीज़ बताते हैं। चलो देख लो बाहर का यहाँ का थोड़ा सा नज़ारा। करोड़ा कवाड़ा सा बड़ा टाटा नगर आ गए। तो फाइनली दोस्तों हम पहुँच चुके हैं टाटा नगर। टाटा करते हुए अरे कहाँ रह गए शिवम भाई? आओ। हाँ अरे आओ, अरे आओ तो सही, अरे आओ भाई। शिवम भाई डारो देख रहा है, वो खड़े हो गया। आ जाओ। ये बंदा देख रहे ट्रेन के टूटने के चक्कर में जा ही ना रहा। एक बात तो बताओ, तुम जा क्यों ना रहे यहाँ से? क्या है ये? छोला पूरी। अरे मैं ना एक ले, एक मैं ना खाने का खा लो तुम। गरम नाश्ता, नाश्ता ठंडा नाश्ता। शिवम भाई ने यही काम कर दिया, छोले पूड़े ले लिए। जल्दी से तुम खा लियो, मैं जा रहा अभी आगे जा रहा। क्या लेने? देखो कुछ, तुमने तो यही मामला सेट कर दिया। और क्या खाएंगे? टाटा नगर पहुंच ही गए, अगला स्टेशन है 60 भाई। टाटा नगर स्टेशन पे पहुंच चुके हैं फाइनली। दिखाई दिया था, अभी देखते हैं यहाँ कुछ खाने को ढंग का था मिल जाए तो खाने को ले लो। क्योंकि भाई शिवम भाई तो अपनी पूड़ी सब्जी लेके चढ़ गया, कह रहा मैं तो पूड़ी सब्जी खा ले रहा, मैं ना किसी चीज़ से मतलब। मैंने सोचा चलो मैं बाहर चलेगा कुछ ले रहा। अब जो कुछ मिलेगा ले लेंगे, जो कुछ नहीं मिलेगा वो भी ले लेंगे। देखते हैं क्या करेंगे। वंदे भारत भाई। इधर हमारी कॉफ़ी आ चुकी है, मैंने पूड़ी खा ली है। शिवम भाई खाने लग रहे हैं कॉफ़ी। मैं नहीं खा रहा, और खा लो आप। और देखते हैं भाई अब ट्रेन यहाँ से कितनी देर में निकलेगी। वैसे 10 मिनट का हॉल्ट था, लेकिन 10 मिनट से मुझे लग रहा है कि 1 घंटे ज़्यादा ये ट्रेन यहाँ हॉल्ट लेगी। हॉल्ट लेके किस टाइम निकलेगी, किस टाइम नहीं निकलेगी, सारी अपडेट बैक जा रही भाई। ये तो वापसी जल्दी दिखा है शिवम भाई। हैं रिटर्न टिकट हो गए ना हमारे। अच्छा रिटर्न टिकट करवा दी है, इसी ट्रेन में वापस जा रहे हैं हम। अरे भाई चलो भाई देखें क्या हो रहा है, जो भी होगा। फिलहाल में ट्रेन चल दी है। चलो जी बढ़िया है, ट्रेन चली तो सही कम से कम। बाय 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 बाय। तो जी फाइनली वैसे हमारी वेस्ट बंगाल में एंट्री हो चुकी है। ठीक है, अभी हम वेस्ट बंगाल में एंटर कर चुके हैं, और जैसे भी होगा आधे पौने घंटे में हम ट्रेन से उतर भी जाएंगे। लेकिन आप जब तक ये वीडियो देख रहे होगे, जब तक हम कहाँ होंगे अभी कुछ पता नहीं है, लेकिन हाँ आधे पौने घंटे में हमारी ये ट्रेन हमें छोड़ देगी। उसके बाद हम सीधे गोली होते हुए जाओगे। भाई ठीक है यार, आ गए जैसे तैसे जो भी हुआ। अभी देखना है सबसे पहले अपना जाकर नहाने धोने का या जो भी जुगाड़ है वो सारी चीज़ें देखनी है। फिर उसके बाद में जो प्रोग्राम बनेगा उस प्रोग्राम के हिसाब से सारी चीज़ की जाएगी। अमित भाई आ रहे हैं, अमित भाई के साथ जैसे भी रूटीन बनेगा, अमित भाई जैसे हमें वहाँ पे सुविधा वगैरह जो भी हो जाएगी वो जैसे ही प्रोवाइड करवा देंगे, उस तरीके से हम जाकर अपना सारा काम निपटा लेंगे। तो चलिए वेस्ट बंगाल में एंटर हो चुके हैं, फटाफट से देखते हैं कितने टाइम तक हम उतरते हैं। जो भी चीज़ होगी आपको अपडेट मिल ही जाएगी हमारे चैनल के माध्यम से। भाई मिलती रहेगी सारी अपडेट, कब कहाँ जा रहे हैं, कौन सी जगह हम घूमने वाले हैं। जब इतनी दूर से आए तो कहीं तो घूम के जाओगे ही, और सारी चीज़ करेंगे। फिर उधर से जो हमारा प्रोग्राम होगा वो भी आप सबको पता ही रहेगा। तो चलिए चैनल को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा भाई। बाहर का नज़ारा देख लो, क्या ज़बरदस्त नज़ारा हो रहा बाहर का, एकदम हरियाली हरियाली में। वेस्ट बंगाल की हरियाली में आप सभी भाइयों का स्वागत है हमारे साथ में।
यानी मेरे शिवम भाई के और प्रधान जी के साथ में आप सबका स्वागत है हमारे वेस्ट बंगाल की इस सफ़र में। वेस्ट बंगाल के इस सफ़र में हम सब भाइयों के साथ आपका भी स्वागत है। देख रहे भाई, नज़ारा एक नंबर लग रहा है बाहर का। खेत खेत खेत, जंगल जंगल जंगल। ये देखो भाई, क्या बढ़िया एकदम। नारियल पानी पियेंगे, नारियल पानी या तो दम के। इधर नारियल पानी मैंने सुना बहुत ज़्यादा मिला है। ओके, देख रहे भाई, शीशा थोड़ा गंदा हो रहा है इसलिए गंदा गंदा दिख रहा है, लेकिन यहाँ से सही दिख रहा थोड़ा थोड़ा। तो फाइनली जी, सालों 2 साल 50,000 साल बाद हम पहुंच चुके हैं इजली। हमारे शिवम भाई के चेहरे पे आप खुशी देख सकते हो। 10 साल से सफ़र करते हुए फाइनली 50,000 साल बाद हमारा शिवम भाई और हम पहुंच चुके हैं हिजली स्टेशन। शिवम भाई, वेस्ट बंगाल में भाइयों का स्वागत है। हमारा तो पहले ही हो गया। हमारा तो नप गया स्वागत है। टिकट नहीं है भैया, मेरठ से आया है। तो चलो भाई, अब चलते हैं। एक भाई है हमारे अमित भाई, उनको फ़ोन करते हैं, वो किधर है, किधर मिलेंगे, सारी चीज़ करते हैं एंड आपको बाकी की अपडेट देते हैं। शिवम भाई, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। उधर के शांति मिल रही है। चलो भैया, देखते हैं। देख सकते हो आप, ढेर आदमी उतर रहे हैं यहाँ तो भैया। हाँ, ये लिखा ना हिजली, देखो। चलो जी चलो, S3 एक तरफा हो गया भैया। आ गए हिजली स्टेशन। शिवम भाई एंड जो भी भाई। लो जी, एक तरफा बाहर आते हुए हमारे भाई और हम दोनों जने, बताया आपको, सालों साल लगा के हम पहुंच चुके हैं हिजली। अरे यहाँ तो कुछ ना, यहीं बैठना पड़ेगा भाई। शिवम भाई, यहाँ तो भाई खड़गपुर की आवाज़ भी लग रही। खड़गपुर इको और वैन चल रही है यहाँ से, तो खड़गपुर के लिए सही है भैया। देख सकते हो आप, ये स्टेशन है कुछ। इधर हमारा शिवम भाई आते हुए, ये हिजली है भाई, हिजली कहते हैं। चलो जी, आ चुके बाहर, वेट करते हैं, हमारा भाई आ रहा, भाई के साथ निकलेंगे। तो भाई नसीबों से हमें दूध वाली चाय तो मिल गई, बहुत मुश्किलों से शिवम भाई ने चाय ढूंढ ही लिया फिर फाइनली। और इधर आई है चेन्नई एक्सप्रेस, और अभी हम बैठे हैं स्टेशन पे ही। शिवम भाई आई चेन्नई एक्सप्रेस है। चेन्नई एक्सप्रेस है। तो फिलहाल मैं यहाँ चेन्नई एक्सप्रेस आती है और हम बैठे भाई, पेटीज खाई और चाय पी है। अब भाई का वेट कर रहे हैं, 10 से 15 मिनट बोल रहा भाई आ जावे, तो हम फिर निकले यार। मैंने पहले तो बात कर ली थी कि पहले आ जाओ, लेकिन थोड़ा सा कहीं भाई बिजी हो गया होगा तो थोड़ा लेट हो गया। आने वाला होगा, होटल जाएंगे और हो जाएगा कम। तो भाइयों, हमारे भाई पहुंच चुके हैं यहाँ पे। क्यों भाई को जा लग रहा, मैं जा रहा अमित भाई के साथ। चलो, अभी थोड़ी सी आवाज़ आएगी भाई, आवाज़ की कोई दिक्कत वाली बात ना, लेकिन पहुँच गए भाई आ रहे। हम होटल में जा रहे, होटल में जाकर रेस्ट करेंगे, देखते हैं कि क्या प्रोग्राम बनेगा, वो सारा प्रोग्राम डिस्कस करेंगे, जब भी होगा आपको बताएंगे। तो जी फाइनली दोस्तों, हम पहुँच चुके हैं अपने रूम में और हमने कमरा वमरा ले लिया है, सारी चीज़ सेट हो चुकी है। और हम अभी, शिवम भाई गया हमारा वॉशरूम, अभी नहा धोकर और तैयार होकर फिर देखते हैं क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। अब भाई आराम से पड़े रहे, मैं थोड़ी देर आराम कर लिया भाई। ट्रेन में टूट पड़े बुरी तरीके से। हाय, फाइनली गाइस, हम वेस्ट बंगाल पहुंच चुके हैं भाई लोगों। तो ऐसा रहा है भैया सिस्टम हमारा, हम वेस्ट बंगाल पहुंच ही गए। बहुत देर लगी है, लगभग भाई कितने घंटे, 30 घंटे के करीब हमने सफ़र करा है। 30 घंटे का सफ़र करके हम पहुंचे हैं वेस्ट बंगाल। अब जो भी प्रोग्राम होगा, जैसे भी होगा, आपको नेक्स्ट व्लॉग में अपडेट दी जाएगी। और ये व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि भाई सब, अभी शिवम भाई गए, फिर मैं नहाने धोने जाऊँगा, फिर नहा धो कर अभी फ्रेश होकर एकदम माइंड फ्रेश करके खाना वाना खाएंगे। यहाँ पास में एक होटल है, जहाँ भी है उसके पास में जाकर खाना वाना खा के अपना मौज करेंगे। ठीक है, ये वाला सिस्टम है भैया अपना।
ठीक है भैया, अपना कमरा वमरा भी ठीक है, 1-2 दिन की बात है, मौज मारेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। व्लॉग अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड कमेंट जरूर करते हो जाना। अभी के लिए सभी भाइयों को जय श्री राम।